मोबाइल कीबोर्ड टाइपिंग नंबर 1। इस एरो का यूज करके आप कोई भी डिजिट नंबर आसानी से लिख सकते हैं, जैसे कि आप बैक साइड स्क्रीन में देख रहे होंगे, जिससे आपको बहुत ही आसानी होगी। नंबर 2, इस स्पेस बार को आप लॉन्ग प्रेस करके आप अपने कर्सर को लेफ्ट राइट मूव कर सकते हैं जो एंड्रॉयड यूज़र है, लेकिन जो iOS यूज़र्स हैं उनके लिए बहुत ही ये मज़ेदार है, जिसे आप लॉन्ग प्रेस करके लेफ्ट राइट अप डाउन भी कर सकते हैं कर्सर को, और किसी भी चीज़ को सेलेक्ट भी कर सकते हैं, जिससे आपकी टाइपिंग की स्पीड और भी मज़ेदार बन जाएगी। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करिएगा यदि वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।